नमस्कार मित्रों, मैं रश्मि कुशवाहा अपने YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता सरोज स्मृति का वाचन करेंगे। आइए इसका वाचन शुरू करते हैं। उन विंस पर जो प्रथम चरण, तेरा वह जीवन सिंधु तरन, तनय लेकर त्रिकपात तरुण, जनक से जन्म की विदा अरुण, गीते मेरी तज रूप नाम, वरलिया अमर शाश्वत विराम, पूरे कर शुचितर सापर्याय, जीवन के अष्टाध्याय, चढ़ मृत्यु तरिणी पर तून चरण, कह पिता पुण्य आलोक वरण, करती हूँ मैं यह नहीं मरण, सरोज का ज्योति है शरण तरण, अशब्द अधरों का सुना भास, मैं कवि हूँ पाया है प्रकाश, मैंने कुछ रह निर्भर ज्योतिष तरणा के चरणों पर, जीवित कविते शत शर जर्जर, छोड़कर पिता को पृथ्वी पर, तू गई स्वर्ग क्या यह विचार, जब पिता करेंगे मार्ग पार, यह अक्षम अति तब मैं सक्षम, तारूंगी कर गए दुस्तरतम, कहता तेरा प्रयाण सा विनय, कोई न अन्य था भावोदय, श्रावण नभ का स्तंभांधकार, शुक्ला प्रथमा कर गई पार, धन्य मैं पिता निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका, जाना तो अर्थागमो पाए, पर रहा सदा संकुचित काय, लगकर अनर्थ आर्थिक पथ पर, हारता रहा मैं स्वार्थ समर, सुचते पहनाकर चीनांशुक, रख सका ना तुझे अता दधिमुख, छीन का ना छीना कभी अन्न, मैं लख ना सका वे द्रग विपन्न, अपने आंसुओं अंतःबिंबित देखे हैं अपने ही मुख चित, सोचा है नथ हो बार बार, यह हिंदी का स्नेहोपहार, या नहीं हार मेरी भास्वर, वह रत्नहार लोकोत्तर वर, अन्यथा जहाँ है भाव शुद्ध, साहित्य कला कौशल प्रबुद्ध, हैं दिए हुए मेरे प्रमाण, कुछ वहाँ प्राप्ति को समाधान, पार्श्व में अन्य रख कुशल हस्त, गद्य में पद्य में समाभ्यस्त, देखे वे हंसते हुए प्रवर, जो रहे देखते सदा समर, एक साथ जब शतघात घून आते थे मुझ पर तुले पूर्ण, देखता रहा मैं खड़ा अपल, व शरक्षेप व रण कौशल, व्यक्त हो चुका चीरोत रत्कल, श्रद्ध युद्ध का रुद्र कंठफल, और भी फलित होगी वह छवि, आगे जीवन जीवन का रवि, लेकर कर कल तूलिका कला, देखो क्या रंग भरती विमला, वांछित उस किस लांछित छवि पर, फेरती स्नेह की कूची भर, अस्तु में उपार्जन को अक्षम, नहीं कर सका पोषण उत्तम, कुछ दिन को जब तू रही साथ, अपने गौरव से झुका माथ, पुत्री भी पिता गेह में स्थिर, छोड़ने के प्रथम जीर्ण अजीर, आंसुओं सजल दृष्टि की झलक, पूरी ना हुई जो रही कलक, प्राणों की प्राणों में दबकर, कहती लघु लघु उश्वास में भर, समझता हुआ मैं रहा देख, हटती थी पथ पर दृष्टि टेक, तू 1.25 साल की जब कोमल, पहचान रही ज्ञान में चपल, माँ का मुख हो चुंबित क्षण क्षण, भरती जीवन में नव जीवन, वह शरत पूर्ण कर गई चली, तू नानी की गोद जा पली, सब किए वही कौतुक विनोद, उस घर निशी बासर भरे मोद, खाई भाई की मार विकल, रोई उत्पल दल द्रग छल छल, चूंकारा सिर उसने निहार, फिर गंगा तट से कत विहार, करने को लेकर साथ चला, तू कहकर चली हाथ चपला, आंसुओं धुला मुख हासो छल, लगती प्रसार व उर्मी धवल, तब भी मैं इसी तरह समस्त, कवि जीवन में व्यर्थ भी व्यस्त, लिखता अबाध गति मुक्त छंद, पर संपादक गण निरानंद, वापस कर देते पढ़ सत्वर, दे एक पंक्ति दो में उत्तर, लौटी रचना लेकर उदास, ताकता हुआ मैं दिशाकाश, बैठा प्रांतर में दीर्घ पहर,
व्यतीत करता था गुनगुन कर। संपादक के गुण यथाभ्यास पास की नोचता हुआ घास। अज्ञात फेंकता इधर उधर भाव की चढ़ी पूजा उन पर। याद है दिवस की प्रथम धूप थी पड़ी हुई तुझ पर सुरूप। खेलती हुई तू परी चपल, मैं दूर स्थित प्रवास से चल। 2 वर्ष बाद होकर उत्सुक देखने के लिए अपने मुख था गया हुआ बैठा बाहर। आंगन में फाटक के भीतर मोड़े पर लेख कुंडली हाथ। अपने जीवन की दीर्घ गाथ पढ़ लिखे हुए शुभ 2 विवाह। हंसता था मन में बड़ी चाह, खंडित करने को भाग्य अंक। देखा भविष्य के प्रति आशंक। इससे पहले आत्मीय स्वजन सस्नेह कह चुके थे जीवन सुखमय होगा विवाह कर लो। जो पढ़ी लिखी हो सुंदर हो। आए ऐसे अनेक परिणय पर विदा किया मैंने सविनय। सबको जो अड़े प्रार्थना भर नयनों में पाने को उत्तर। अनुकूल उन्हें जब कहा निडर, मैं हूँ मंगली मुड़े सुनकर। इस बार आया एक विवाह जो किसी तरह भी हतोत्साह होने को ना था। बड़ी अड़चन आया मन में भर आकर्षण। उन नयनों का सासू ने कहा, वे बड़े भले जन है भैया। एंट्रेंस पास है लड़की वाह। बोले मुझसे 26 ही तो वर की है उम्र ठीक ही है। लड़की भी 18 की है। फिर हाथ जोड़ने लगे, कहा वे नहीं कर रहे ब्याह आहा। हैं सुधरे हुए बड़े सज्जन, अच्छे कवि अच्छे विद्वजन। है बड़े नाम उनके शिक्षित, लड़की भी रूपवती सुमुचित। आपको यही होगा कि कहें हर तरह उन्हें वर सुखी रहे। आएंगे कल दृष्टि थी शिथिल, आई पुतली तू खिल खिल खिल। हस्ती मैं हुआ पुनः चेतन, सोचता हुआ विवाह बंधन। कुंडली दिखा बोला, ए लो आई तू दिया कहो खेलो। कर स्नान शेष उन्मुक्त केश, सासू जी रहे से स्मित सुवेश। आई करने को बातचीत जो कल होने वाली अजीत। संकेत किया मैंने अखिन, जिस ओर कुंडली छिन्न भिन्न। देखने लगी वे विस्मय भर, तू बैठी संचित टुकड़ों पर। धीरे धीरे फिर बढ़ा चरण, बालिकी केलियों का प्रांगण। कर पार कुंज तारुण्य सुघर, आई लावण्य भार थर थर। कापा कोमलता पर सस्वर, ज्यों मालकोश नव वीणा पर। नैश स्वप्न ज्यों तू मंद मंद, फूटी उषा जागरण छंद। कापी भर निज आलोक भार, कापा वन कापा दिक प्रसार। परिचय परिचय पर खिला सकल, नभ पृथ्वी द्रुम कली किसलय दल। क्या दृष्टि अतल की सिक्त धार, ज्यों भोगावती उठी अपार। उमड़ता ऊर्ध्व को कल सलिल, जल टलमल करता नील नील। पर बंधा देह के दिव्य बांध, छलकता द्रगों से साथ साथ। फूटा कैसे प्रिय कंठ स्वर, माँ की मधुरिमा व्यंजना भर। हर पिता कंठ की द्रप्त धार, उत्कलित रांगिनी की बहार। बन जन्म सिद्धि गायिका तन्वी, मेरे स्वर की रागनी रही। साकार हुई दृष्टि मैं सुघर, समझा मैं क्या संस्कार प्रखर। शिक्षा के बिना बना वह स्वर है, सुना ना अब तक पृथ्वी पर। जाना बस पिक बालिका प्रथम, पल अन्य नीड़ में जब सक्षम होती उड़ने को अपना स्वर। भर करती ध्वनित मौन प्रांतर, तू खींची दृष्टि मैं मेरी छवि। जागा उर में तेरा प्रिय कवि। उन्मुंडन गुंज सज हिला कुंज, तरु पल्लव कली तल पुंज पुंज। पह चली अज्ञात बात, चूमती केश मृदु नवल गात। देखती सकल निष्पलक नयन, तू समझा मैं तेरा जीवन। सासू ने कहा लक एक दिवस भैया, अब नहीं हमारा बस। पालना पोसना रहा काम, देना सरोज को धन्य धाम। शुचिवर के कर कुलीन लख कर, है काम तुम्हारा धर्मोत्तर। अब कुछ दिन इसे साथ लेकर अपने घर रहो। ढूंढ कर वर जो योग्य तुम्हारे करो ब्याह। होंगे सहाय हम सहोत्साह। सुनकर गुनकर चुपचाप रहा, कुछ भी ना कहा, ना अहो ना आहा। ले चला साथ में तुझे कनक, जो भिक्षुक लेकर स्वर्ण झनक। अपने जीवन की प्रभा विमल,
ले आया निज ग्रह छाया तल। सोचा मन में हत बार बार, हे कान्य कुब्ज कुल कुलांगार। खाकर पत्तल में करे छेद, इनके कर कन्या अर्थ खेद। इस विषय बेली में विष की फल, यह तिक्त मरुस्थल नहीं सुजल। फिर सोचा मेरे पूर्व जगन गुजरे जिस राह, वही शोभन होगा मुझको। या लोक रीति कर दे पूरी, गौ नहीं भीति। कुछ तुझे तोड़ते गत विचार, पर पूर्ण रूप प्राचीन भार। ढूंढे मैं हूँ अक्षम निश्चय, आएगी मुझ में नहीं विनय। उतनी जो रेखा करे पार, सौहार्द बंध की निराधार। वे जो यमुना के से कछार, पद फटे पीवाई के आधार। खाए के मुख ज्यों पिए तेल, चमरौदे जूते से सैकल। निकले जी लेते घूर गंध, उन चरणों को मैं यथा अंध। कल घ्राण प्राण से रहित व्यक्ति, हो पूजू ऐसी नहीं शक्ति। ऐसे शिव से गिरजा विवाह, करने की मुझको नहीं चाह। फिर आई याद मुझे सज्जन, है मिला प्रथम ही विद्वज्जन। नवयुवक एक सत्साहित्यिक, कुलकान्य कुब्ज या नैमित्तिक। होगा कोई इंगित आदृश्य, मेरे हित है हित यही स्पर्श। अभिवंदनीय बंद गया भाव, खुल गया हृदय का स्नेह स्त्राव। खत लिखा मुला भेजा तत्क्षण, युवक भी मिला प्रफुल्ल चेतन। बोला मैं हूँ रिक्त हस्त, इस समय विवेचन में समस्त। जो कुछ है मेरा अपना धन, पूर्वज से मिला करूं अर्पण। यदि महाजनों को तो विवाह कर सकता हूँ, पर नहीं चाह मेरी ऐसी दहेज देकर मैं मूर्ख बनूं या नहीं सुधर। बारात बुलाकर मिथ्या व्यय, मैं करूं नहीं ऐसा सुसमय। तुम करो ब्याह तोड़ना नियम, मैं सामाजिक योग के प्रथम। लग्न के पढ़ूंगा स्वयं मंत्र, यदि पंडित जी होंगे स्वतंत्र। जो कुछ मेरा वह कन्या का, निश्चय समझो कुल धन्या का। आए पंडित जी प्रजा वर्ग, आमंत्रित साहित्यिक ससर्ग। देखा विवाह आमूल नवल, तुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। देखती तुझे तू हंसी मंद, होठों में बिजली फंसी स्पंद। और मैं भर झूली छवि सुंदर, प्रिय की अशब्द श्रृंगार मुखर। तू खुली एक उच्छ्वास संग, विश्वास स्तब्ध बंद अंग अंग। नत नयनों से आलोक उतर, कापा अधरों पर थर थर थर। देखा मैंने वह मूर्ति धीती, मेरे वसंत की प्रथम गीति। श्रृंगार रहा जो निराकार, रस कविता से उच्छ्वसित धार। गया स्वर्गिया प्रिया संग, भरता प्राणों में राग रंग। रति रूप प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदलकर बना मही। हो गया विवाह आत्मीय स्वजन, कोई थे नहीं ना आमंत्रण। था भेजा गया विवाह राग, भर रहा ना घर निशी दिवस शाग। प्रिय मौन एक संगीत भरा, नवजीवन के स्वर पर उतरा। माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। सोचा मन में वह शकुंतला, पर पाठ अन्य या अन्य कला। कुछ दिन रह गृह तू फिर समोद, बैठी नानी की स्नेह गोद। मामा मामी का रहा प्यार, भर जलद धरा को ज्यों अपार। वे ही सुख दुख में रहे न्यस्त, तेरे हित सदा समस्त व्यस्त। वा लता वहीं की जहाँ कली, तू खिली स्नेह से हिली पली। अंत भी उसी गोद में शरण, ली मूंदे त्रकवर महामरण। मुझ भाग्यहीन की तू संबल, युग वर्ष बाद जब हुई विकल। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। हो इसी कर्म पर वज्रपात, यदि धर्म रहे नत सदा मात। इस पथ पर मेरे कार्य सकल, हो भ्रष्ट शीत के से समतल। कन्ये गत कर्मों का अर्पण, कर करता मैं तेरा अर्पण। धन्यवाद।